दोस्तों, खांसी चाहे सूखी हो या बलगम वाली हो या काली खांसी हो, इसके लिए आपने 1 चम्मच शहद में 1 चुटकी काली मिर्च का पाउडर और 1 चुटकी काला नमक मिला करके गैस के ऊपर हल्का सा गुनगुना करके रात को सोने से पहले ले लें, जिससे खांसी में तुरंत आराम मिलेगा। स्वस्थ रहें, मस्त रहें।